अगर कम पैसों में हमें सफ़र करना है तो हमारे मन में ट्रेन आती है। आप लोगों ने कभी ना कभी भारतीय रेल में सफ़र किया ही होगा। क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रेन के लाल और नीले डब्बे क्यों होते हैं? तो मैं बता दूं, जो नीले डब्बे होते हैं वो इंटीग्रल कोच होते हैं और जो लाल डब्बे होते हैं वो LHB लिंक हाफ मैन बुश होते हैं। LHB कोच कपूरथला में बनते हैं और ये सुपरफास्ट ट्रेन में लगाए जाते हैं। जो ट्रेन 150 की 200 प्रति घंटे की स्पीड से चले उनमें में ये कोच लगाए जाते हैं। नीले डब्बे होते हैं वो ICF कोच कहा जाता है, जो 70 से 140 के बीच में चलते हैं स्पीड में। जो LHB कोच होते हैं वो एल्यूमिनियम स्टेनलेस स्टील से बनते हैं, इसलिए वो जल्दी पटरी से नहीं उतरते हैं। और वही ICF कोच माइल्ड स्टील से बनता है, इसलिए इनमें बड़े से बड़े झटके ये सहन कर लेता है। हर 5 लाख चलने के बाद LHB कोच की मेंटेनेंस होती है और वहीं ICF कोच की 2 से 4 लाख चलने के बाद मेंटेनेंस होती है। LHB कोच की 60 डेसिबल्स साउंड होती है, जिससे पैसेंजरों को कानों में कोई भी दर्द ना हो, और ICF कोच की 100 डेसिबल्स होती है। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ध्यान से।